मन से इसमें गोता लगाते हैं लगाएंगे, वे इसी शरीर से धर्म अर्थ काम और मोक्ष चारों फल प्राप्त कर लेंगे। ऐसा ये साधु समाज रूपी प्रयाग है। मंजन पिकारा प्रिय भक्तों, जय जय सीताराम जी की। आप श्रवण कर रहे हैं रामचरितमानस से बालकांड 2 क्रमांक 2 से आगे। बालकांड 2 क्रमांक 2 से आगे सहित इसमें स्नान करने का फल तत्काल देख लीजिए कि कौआ पपिया और बगुला हंस हो जाता है। कहने का तात्पर्य ये है कि ऐसे संत समाज रूपी तीर्थराज में पड़ा हुआ मलिन मनुष्य भी निर्मल हो जाता है। ये सुनकर कोई आश्चर्य ना करे, क्योंकि सत संगति की महिमा किसी से छुपी नहीं है। बाल्मीक नारद घट जोनी, निज निज मुख ने कही निज होनी। जल चर थल चर नव चर नाना, जे जड़ चेतन जीव जहाना। वाल्मीकि नारद और घट योनि अर्थात कुंभज ऋषि ने अपने अपने मुख से अपने अपनी होनी अर्थात अपने जीवन चरित्र को कहकर बतलाया है कि सत्य संगति के प्रभाव से हम क्या थे और क्या हो गए। इस प्रकार संसार में जो जड़ और चेतन नाना प्रकार के जलचर जल से विचरने वाले हैं, थलचर पृथ्वी पर विचरने वाले हैं और नवचर आकाश में विचरने वाले पक्षी आदि जितने जीव हैं, मति की रति गति भूत भलाई, जब जेह जतन जहाँ जेह पाई। सो जानव सत संग प्रभाव, लोक वेद नयान उपाऊ। जिसने जब और जहाँ जिस उपाय से जो बुद्धि कीर्ति गति बढ़ाई, संपदा और भलाई पाई है, वह सत्य संगति का ही प्रभाव जानू। इसके लिए लोक और वेद में अन्य उपाय नहीं है। बिन सत्य संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। सत्य संगत मृद मंगल मूला, सोई फल सिद्ध सब साधन फूला। बिना सत्संग के ज्ञान नहीं होता और वह बिना श्री राम जी की कृपा के सुलभ नहीं होता। सत्य संगति मंगल और प्रसन्नता का मूल है और वही सब साधनों का सिद्धि रूपी फूल फल है। सत सुध रही सत संगति पाई, पारस परस कुघात सुहाई। विधि बस सुजन कुसंगत परही, फनि मनि सम निज गुण अनुसर ही। सत्य संग को पाने से सट अर्थात मूर्ख मनुष्य भी सुधर जाते हैं। जैसे पारस मणि को पाकर लोहा सोने के रूप में होकर सुधर जाता है। संभव है कि सत्य पुरुष भी देव योग से कुसंगति में जा पड़े, किंतु वे वहाँ भी सर्प की मणि के समान ही अपने गुणों को धारण करते हैं। विधि हरि हर कवि को वेदवानी, कहते साधु महिमा सकुचानी। सो मोशन कहे जात न कैसे, साक बन के मुनि गुण गण जैसे। सत्य पुरुषों की महिमा वर्णन करने में तो ब्रह्मा विष्णु महेश और कवि वाल्मीकि कोविद बृहस्पति और वाणी सरस्वती जी भी सुख चाहती हैं। उसको मैं ऐसे ही ना कह सकता हूँ जैसे साग बेचने वाला मणियों के गुण को नहीं कह सकता। बंदाओ संत समान चित रामा, हित अनहित नहीं को सिया रामा। अंजलि गत शुभ सुमन जस रामा, जिम रामा सम सुंगध कर दो सिया रामा। मंगल भवन या मंगल हारी, ध्रुव सुदशरथ अजर बिहारी। महावीर बिन बहु हनुमाना, राम जास जैसे आप बखाना। इसलिए मैं उन साधु पुरुषों की वंदना करता हूँ कि जो संसार में समान चित्त से रहते हैं और जिनके लिए ना कोई शत्रु है ना कोई मित्र है। जैसे अंजलि में रखे हुए सुगंधित पुष्प दोनों हाथों को बराबर सुगंधित करते हैं, ना किसी को कम ना किसी को अधिक। वैसे ही
संत सरल चित जगत हित रामा, जान स्वभाव स्नेह सिया रामा। बाल विनय सुन कर कृपा रामा, राम चरण रति देव सिया रामा। मंगल भवन या मंगल हारी, द्रवस दशरथ अजर बिहारी। महावीर बिन बहु हनुमाना, राम जास जैसे आप बखाना। उन संतों का चित्त बड़ा ही सरल सीधा और लोकोपकारी होता है। उनको ऐसा जानकर मैं उनसे सप्रेम विनती करता हूँ कि हे सत्पुरुषों, कृपा मुझ बालक की प्रार्थना को सुनकर श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रीति दें। बहुरी बंद खल घन सती भाए, जो बिन काज दहने वाए। पर हित हानि लाभ जिन केरे, उजरे हरस विषाद बसेरे। फिर मैं उन दुष्ट जनों की सच्चे भाव से वंदना करता हूँ कि जो व्यर्थ ही में बाएं और दाहिने अर्थात मित्र और शत्रु हो जाते हैं, जिनके लिए दूसरों की हानि करना ही अपना लाभ है और किसी के उजड़ जाने पर हर्ष करते हैं और बसा हुआ देखकर विशेष दुखी होते हैं। हरिहर जसरा केस राऊ से, पर काज भट सहस बाऊ से। जे पर दोष लखै सहसा की, पर हित घृत जिनके मन साखी। बे हरि श्री विष्णु भगवान हर श्री महादेव जी के यश रूपी चंद्रमा को ग्रसने के लिए राहु के समान हैं और परोपराय का आकाज करने में शेषवायु के समान योद्धा हैं। जो दूसरों से में दोष निकालने के लिए हजार नेत्र वाले इंद्र के समान है और पराय हितकारी घृत की बिगाड़ने में जिनका मन मक्खी रूप हो जाते हैं। तेज कृषान रोष मह शेषा, अध अब गुण धन धनी धनेशा। उदय केत समहित सभी के, कुम करण सम सोवतनी के। उन खलों का तेज अग्नि के समान प्रचंड और क्रोध यमराज के समान है। और जो पाप तथा अवगुणों के धन से मानो कुबेर के समान धनी है, जिनका हृदय होना वैसा ही उपद्रव कारक है जैसे केतु नामक तारा के उदय से अवश्य ही उपद्रव होता है। इसलिए उनका कुंभकर्ण के समान सोते रहना ही अच्छा है। पर अकाज लगी तन पर हरही, जिम हिम ऊपर कृषि दल गरही। बंदऊ खल जस रुशेष सरोसा, शेष बदन बरनऊ पर दोषा। इस प्रकार वे दुष्ट जन पराया काम बिगाड़ने में अपना शरीर तक त्याग देते हैं। जैसे खेती का नाश करने के लिए पाला होले अपने आप भी गल जाते हैं। इसलिए उन दुष्ट जनों को शेष जी के समान जानकर मैं उनकी वंदना करता हूँ, क्योंकि श्री शेष जी तो विष्णु भगवान का गुण निवाद करने के लिए सहस्र सुख धारण किए हैं, परंतु दुष्टों पराये छिद्र निवारण के लिए ही केवल एक मुख से हजारों मुख की बात करते हैं। पुनि पिर्ण बहु पृथ्वीराज समाना, पर अध सुनय सहस दस काना। बहुरी साक्र सम बिन बहु तेई, संतत सुरनीक हित जेही। फिर मैं उन खलों को राजा पृथु के समान जानकर वंदना करता हूँ कि जो पराये पाप को सुनने के लिए 10,000 कान रखते हैं। फिर मैं उनको देवराज इंद्र के समान जानकर विनती करता हूँ कि जिनके देवताओं की सेना अति प्रिय है, ऐसे ही खलों को मदरा प्रिय होती है। बचन वज्र जय सदा प्यारा, सहस नैन पर दोष निहारा। उदासीन अरमीत हित राम, सुनत जरह खल रीत सिया राम।
जान पान जुग जोर जन रामा बिनती करहि सप्रीत सिया रामा मंगल भवन मंगल हारी त्रिभुव सुदशरथ अजर बिहारी हे महावीर जय बिन सीताराम बहु जी की हनुमाना आप राम श्रवण करें जासु रामचरितमानस जसु बालकांड पुबकाना दोहा क्रमांक जैसे 4 से इनको आगे। अपना वज्र अर्थ प्यारा है, होता दोहा क्रमांक 4 है, से वैसे आगे ही बालकांड। खलों की वज्र के समान अपने कड़वे वचन प्रिय होते हैं और वे इंद्र के जैसे हजारों नेत्रों से परसा अमंगल देखा करते हैं। खलों की ये रीति है कि जब वे उदासीन मित्र अथवा हित किसी का भला सुनते हैं तो ईर्षा की आग से जल जाते हैं। इसलिए मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रेम सहित इनकी विनती करता हूँ। मैं अपनी दिस कीन निहोरा तिन निज और न लाओ बोरा बायस पालई अति अनुरागा होए निरामिष कबऊ की कागा। ये प्रार्थना तो मैंने अपनी ओर से कर दी, परंतु वे भूल कर भी इसका ख्याल नहीं करेंगे। जैसे कौए को चाहे कितने भी प्रेम से पालो, पर क्या वह कभी निरामिष हो सकता है। बंधु बंध्यो संत असज्जन चरना दुख प्रद उबहु बीच कछु वर्णा बिचरत एक प्राण हरि लेहि मिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संतों और दुष्टों के भी चरणों को प्रणाम करता हूँ। यद्यपि ये दोनों ही दुखदायी हैं, तथापि उनमें कुछ अंतर कहा गया है। एक संत है जो बिछड़ने के समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे दुष्टजन मिलते ही दारुण दुख देते हैं। उपजई हर उपजहि एक संग जग माही जल